Bismillahir Rahmanir Rahim. My name is Dr. Saqib Iqbal and welcome to lecture number 10. Today we will talk about social media and its impacts on society. First of all, I will describe to you what a social media is. Basically, social media is any web-based technology that allows the creation and exchange of user-generated content, blending of technology and social. Basically, the social means is to communicate with other people, and when you add a medium to it, then it becomes a social media. And nowadays, you must have seen a number of websites which are providing this social medium, and they are acting as such a platform and environment where people can interact with each other. And you must have used at least one of these websites which are mentioned on this slide. These are all examples of social media. For example, Facebook, YouTube, LinkedIn, Twitter, Foursquare, and Google Buzz. And if you have not used any of this, you can simply go to the web browser and you can simply search them in the Google. And you will find out that these website allows you to be a member of them and then add your friends and family and acquaintances with them, with you, and then you will make a network with all those people whom you know, and then you will able to interact with them, talk to them. So what a medium is basically it is a kind of platform which is providing you with all the techniques and technologies where you find the people who you know, and you also find the people who you don't know before. So you can simply go onto these platforms and interact with them, make new friendships, make new acquaintances, and then you can talk about anything which you like. So initially, if you remember, there used to be chat mail servers, but those servers were very limited because they only provided you a service to chat with each other through text messages. Or with the passage of time, when the technology started progressing, they started allowing you to have a video conferencing as well, but not more than that. But with the passage of time, and the computer scientists started feeling that there is a lot of potential in this field, and people really like to meet new people or find the people who they already know and they don't have time to meet them, then they started developing these kind of website, and nowadays they have become so famous, so popular, and almost everybody who goes on the internet at least use one of these technologies. Okay, social media implies a conversation, as I told you before, the conversation with anyone. The difference between social media and the TV is that with the latter, you're seldom engaged with the program makers of that show and they're watching. Before this, there were mediums such as TV, radio, or movies, but in those mediums, you could listen to other people, but you could not able to talk to them. But this social media started a new trend that not only you can watch other people's stuff, but also you can interact with them. For example, on YouTube, you can post videos and people can watch them and then talk to you. Similarly, if you are watching somebody else's video, you can talk to them through the comment boxes or through liking or disliking the video. Because when you like dislike, then this is also a kind of thing. It means that you are sending a message that you like their video. This will motivate them, and in the future they will start making more programs. But in the TV and movies or radios, you are very limited, and you only are watching, and whatever is being shown to you, you have to accept it, and if you like it, you will watch it, otherwise you will switch it off, but you don't have that kind of communication. So, but nowadays, of course, TV is changing as well, and there are interactive TVs as well. Even in Pakistan, you can find interactive TV in form of that PTCL Smart TV, which allows you to tell about your choices and to choose the movies you want to like, or to book movies, and to
to change the programs or to select the programs, to reverse the program. So there are options now which are being given in the TV as well, because the people who are making this technology, they have started feeling that people like to interact with the medium, because static medium never appeals many people. So, and because of the introduction of these social media, TV has started changing as well. But still, TV is a lot more limited if you compare it with social media. So, the Central Office of Information, if, for example, you want to see the real definition of social media, it was published in 2009 publication by UK government, and they said that social media is term used to refer to online technologies and practices that are used to share opinion and information, promote discussions, and build relationships. So any website which allows you or which gives you these kind of facilities where you can not only share your opinion, you can talk about your opinion and information, and also you can promote some discussion, you can start a new topic, and then people who you know or who are joined with you, and even the people who are not who are not friends with you, even then they can discuss on your topic. And then you can build new relationships, and those relationships could be in any form. I mean, you can also build relationships with your employers as well, and you can send them your CVs, and you can tell them about your skills, and then you might get hired through social media. Similarly, employers can come on the social media, and then they can look for suitable candidates. So this kind of platform not only makes those relationships which you already have, but it also promotes to build new relationships as well with new people or the people who you know. Social media services and tools involve a combination of technology, telecommunication, and some kind of social interaction. They can use a variety of different formats, for example, text, picture, videos, and audios. So as I told you before, that initially there used to be chat servers which only allowed you to have chatting conversation or video conferences, but now the social media websites, they provide a lot of features, such as you can talk to them through text, or you can send them some video which you make of yourself, or you can have a live conversation with them through video conferencing, and then you can send some audio text message, audio message as well. So they, and also the pictures as well, you can share your pictures and people can comment and like those pictures. So in this way, of course, the basic purpose is to have interaction with the people and to socialize with other people. Social media is different to traditional formats of communication, such as through newspaper, television, and film. And it's cheap. For example, anyone with access of internet can go and they can become a member of any social website without paying any fee. So ek to ye free hai, dusra ye accessible hai, and the tools are easy to use. I mean, unhone is tarah banaye hote hain ki koi ek aam banda jo ki thoda bahut bhi internet ka literate ho, wo simply aisi websites par jaye, social media ki website pe. Aapne Facebook, YouTube pe membership li hogi to aapko pata hoga ki it's very straightforward and it's very simple. You can simply put your personal information in and then they will make you a member. And enabling allows almost anyone to do things that previously were only the preserve of well-resourced organization. अब आप ऐसी वो सारी चीज़ें कर सकते हैं जो कि सिर्फ बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, जो वेल रिसोर्स्ड ऑर्गेनाइजेशन होती थी, सिर्फ वो कर सकती थी. फॉर एग्ज़ाम्पल, इसका मतलब ये है कि इससे पहले तो टीवी होता था, न्यूज़पेपर होता था, तो उस टीवी और न्यूज़पेपर में कौन न्यूज़ दे सकता है, या फॉर एग्ज़ाम्पल कौन एडवर्टीज़मेंट दे सकता है. ज़ाहरी बात है, जिनके पास इतने पैसे हों कि वो टीवी या वीडियो न्यूज़पेपर की फ़ी अदा कर सकें, तो सिर्फ वो अपने आप को प्रमोट कर सकते हैं, अपने कारोबार को प्रमोट कर सकते हैं, या अपना अपना नुक्ता बयान कर सकते हैं, या कोई नए डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं, या अपना आर्टिकल छपवा सकते हैं. लेकिन सोशल मीडिया एक ऐसी वेबसाइट है कि इवन इफ़ यू डोंट हैव एनी मनी टू पे, यू कैन सिंपली डू ऑल दीज थिंग्स विच ओनली यूज टू बी डन थ्रू टीवी एंड न्यूज़पेपर.
तो विदाउट पेइंग एनी सिंगल पैनी तो आप ये सारे काम कर सकते हैं. द यूज ऑफ द वर्ड सोशल इम्प्लाइज अ कन्वर्सेशन. सोशल मीडिया इज डेफिनेटली नॉट अबाउट वन वे कम्युनिकेशन टू अ लार्ज ऑडियंस फ्रॉम बिग ऑर्गेनाइजेशन. अगर आप टीवी और रेडियो को देखें या न्यूज़पेपर को देखें तो उसमें एक तो एडवर्टीजमेंट है जो कि बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस देती हैं, जारी बात है जिनके पास पैसे होते हैं, और दूसरा उसके अंदर गवर्नमेंट्स भी इन्वॉल्व होती हैं और पॉलिटिकल पार्टीज भी इन्वॉल्व होती हैं. जारी बात है आप जितनी खबरें पढ़ते हैं तो वो क्या होता है, वो एक तरह की मार्केटिंग होती है हर पॉलिटिकल पार्टी की. आप फॉर एग्जांपल देखते हैं कि जो फलां पॉलिटिकल पार्टी है उसके लीडर ने ये बात की, इधर जलसा किया और आज उसकी ये एक्टिविटी थी. तो ये क्या है, ये बेसिकली वैसे ही है जैसे टीवी के ऊपर एड्स चलते हैं किसी एक खास कंपनी के या किसी ड्रिंक के. फॉर एग्जांपल कोका कोला का ऐड चलता है, मकसद क्या होता है कि लोगों की ब्रेन वॉशिंग करनी, लोगों को ये बताना कि हमारी प्रोडक्ट सबसे अच्छी है और हम भी एक कोई चीज़ हैं, टू मेक यू फेमिलराइज विद दैम. तो इनिशियली ये काम सिर्फ बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन कर सकती थी या वो लोग कर सकते थे जिनके पास पैसा होता था या कोई पोलिटिकल पार्टीज या गवर्नमेंट ये काम कर सकती थी. लेकिन आजकल आप ये सारे काम कर सकते हैं. अगर आप लोगों को अपने टैलेंट के बारे में बताना चाहते हैं तो आप सिंपली सोशल मीडिया पे जाएं और उसके ऊपर अपना, फॉर एग्जांपल अगर आप सिंगिंग में अच्छे हैं तो आप अपनी सिंगिंग वीडियो रख दें, तो क्या होगा कि आपके दोस्त देखेंगे, उन दोस्तों के दोस्त देखेंगे, तो ये फैलता जाएगा और मे बी आपको कोई म्यूजिक डायरेक्टर सेलेक्ट कर ले. सिमिलरली अगर आपके पास पेंटिंग का फन है, आपके पास कोई और फन है, फॉर एग्जांपल आप लोगों को एजुकेशन देना चाहते हैं, आप अपने लेक्चर ऊपर रख सकते हैं इन सोशल मीडिया पे, लोगों को आप फ्री एजुकेट भी कर सकते हैं. इफ़ यू वांट टू कम्युनिकेट योर ओपिनियन अबाउट सम पॉलिटिकल पार्टी और समथिंग, इफ देर इज एनी काइंड ऑफ ऑपरेशन इन द सोसाइटी, इफ यू देर इज एनी काइंड ऑफ डिप्रिवेशन इन योर एरिया, फॉर एग्जाम्पल इफ यू बिलोंग टू अ रिमोट एरिया, अगर आप छोटे इलाके से ताल्लुक रखते हैं, दूर दराज इलाके से ताल्लुक रखते हैं, तो इट इज नेवर इजी टू टॉक अबाउट योर एरिया, टू टेल द पीपल द प्रॉब्लम्स अबाउट योर एरिया, बट इट हैज बिकम वेरी इजी बिकॉज ऑफ द सोशल मीडिया दैट यू कैन सिंपली गो ऑन दोज वेबसाइट्स एंड यू कैन मेक अ पेज ऑफ योर टाउन, योर विलेज और योर सिटी, यू कैन पुट ऑन द प्रॉब्लम्स एंड दैट कुड बी हर्ड. ठीक है, और इस तरह बहुत सारी मिसालें ऐसी हैं कि जिन लोगों ने इन अपने टैलेंट को इन मीडियम्स के थ्रू लोगों तक पहुंचाया और वो फिर इधर ही से सिलेक्ट हुए और कामयाब हो गए. तो अभी अगर आप सोशल मीडियम पे जाएं तो आपने देखा होगा यूट्यूब के ऊपर स्पेशली सब्सक्रिप्शन की ऑप्शन होती है, तो उसमें बेसिकली ऐसे बहुत सारे इंडिविजुअल्स हैं जिन्होंने, जो टैलेंटेड इंडिविजुअल्स हैं जिन्होंने अपने जो वीकली अपने म्यूजिक वीडियोस अपलोड करते हैं, जो खुद से बनाते हैं, अपने घर के अंदर बनाते हैं, बेडरूम में बनाते हैं, या किसी टॉपिक पे बात करते हैं, अगर लोग फनी हैं, किसी को बात करने का फन आता है, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने ये काम YouTube पे स्टार्ट किया, फिर उनकी सब्सक्रिप्शन बढ़ती गई. और आपको पता है कि YouTube Google ऑन करती है, और मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में एडसेंस के बारे में बताया था कि एडसेंस के थ्रू आप एडवर्टाइजमेंट हासिल कर सकते हैं अपनी वेबसाइट पे. सिमिलरली एडसेंस के थ्रू आप अपनी वीडियोस पे भी एडवर्टाइजमेंट हासिल कर सकते हैं. तो अगर यूट्यूब पे आप अपना एक चैनल बनाते हैं और उस चैनल पे रोज कोई इंफॉर्मेटिव या अपनी कोई टैलेंटेड किस्म की वीडियो अपलोड करते हैं, एंड देन इफ यू बिकम सक्सेसफुल इन अट्रैक्टिंग अ लॉट ऑफ पीपल एंड पीपल स्टार्ट बिकमिंग मेंबर ऑफ योर चैनल, तो उससे फिर क्या होगा कि आपको एडसेंस के थ्रू गूगल ऐड देना शुरू कर देगी, और फिर आपकी वीडियो पे जितने ज्यादा ऐड आएंगे आप उतने ज्यादा पैसे बनाना शुरू हो जाएंगे. तो मैं ऐसे ही एग्जांपल जानता हूँ, दो तीन एग्जांपल जानता हूँ जिन्होंने यूट्यूब के ऊपर चैनल्स बनाए और वो एक एक हफ्ते के थाउजेंड ऑफ डॉलर्स कमा रहे हैं. तो सिंपली दे आर सिटिंग एट होम एंड मेकिंग वीडियो, इन्फॉर्मेटिव वीडियोज. तो अब ये काम पहले पॉसिबल नहीं था. इवन इफ यू आर टैलेंटेड, इट वॉज वेरी इजी, वेरी हार्ड टू ब्रेक इन टू दिस फैशन इंडस्ट्री और दिस मूवी इंडस्ट्री और म्यूजिक इंडस्ट्री. बट नाउ डेज इफ यू आर टैलेंटेड यू कैन सिंपली गो ऑन, पुट योर टैलेंट ऑन द सोशल मीडिया एंड इट कैन गेट नोटिस्ड इजिली. अब इसके अंदर ये हुआ कि बिकॉज ऑफ द इंट्रोडक्शन ऑफ दिस सोशल मीडिया, जो बड़े बड़े मेगा ट्रेंड्स हैं वो चेंज होने शुरू हुए और नए मेगा ट्रेंड्स आने शुरू हुए. फॉर एग्जांपल द डेथ ऑफ कंट्रोल,
इसका जो ओल्ड एरा था यानी सोशल मीडियम के आने से पहले क्या होता था कि बिग ऑर्गेनाइजेशन एंड कंपनीज हैड अ मोनोपोली ऑन मैस कम्युनिकेशन एंड गॉट यूज्ड टू कंट्रोलिंग द मैसेज. तो ऐसा होता था कि बड़ी बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके पास रिसोर्सेज हैं जिनके पास पैसा है वो मैस कम्युनिकेशन के जितने भी मीडियम हैं जिसमें रेडियो टीवी मूवीज शामिल हैं और या न्यूज़पेपर शामिल है तो वो इसको कंट्रोल किया करते थे और लोगों तक सिर्फ वही इन्फॉर्मेशन पहुंचती थी जो ये लोग चाहते थे और उनकी एक गेम होती थी. लेकिन आजकल द एज ऑफ इन्फ्लुएंस एनीवन लिटरेट विद एन इंटरनेट कनेक्शन कैन सेल्फ पब्लिश फॉर फ्री एंड हार्ड टू कंट्रोल कैन ओनली इन्फ्लुएंस. अब इसमें आप किसी को भी इन्फ्लुएंस कर सकते हैं और विदाउट पेइंग एनी मनी टू एनी मैस कम्युनिकेशन मीडियम. सो ये अब ओल्ड एरा से न्यू एरा की तरफ हम जा रहे हैं तो ये एक बड़ी तब्दीली आ चुकी है. अब इसी तरह मेगा ट्रेंड्स टू अगर हम देखें फ्यूअर गेट कीपर्स. अब वन टू मैनी पहले रिलेशनशिप हुआ करता था. क्या होता था कि एक तरफ से एक ऑर्गेनाइजेशन होती थी और वो अपनी बात जो लोगों को सुनाना चाहती थी वो लोग काफ़ी हुआ करते थे. तो इनको हम अगर हम गेट कीपर से तशबीह दें तो वो एज ए गेट कीपर होते थे कि दे हैड ऑल द कंट्रोल दैट व्हाट काइंड ऑफ मैसेज गोज थ्रू द गेट. ठीक है, विच गोज टू द पब्लिक. तो वन वे ब्रॉडकास्ट होती थी और मैनेजिंग रेपिटेशन जो होता था वो बराबर होता था मैनेजिंग द मीडिया. इफ यू आर मैनेजिंग मीडिया इट मीन्स दैट यू आर मैनेजिंग योर रेपुटेशन. इफ द मीडिया इज सेइंग गुड अबाउट यू इट मीन्स योर रेपुटेशन ग्राफ इज गोइंग अप. और अगर वो बुरा कह रहा है तो वो डाउन जा रहा है. ठीक है, तो इसी तरह लेकिन आजकल क्या है, मैनी टू मैनी है. बहुत सारे लोग अपने व्यूज दे सकते हैं और वो बहुत सारे लोगों तक पहुंचा सकते हैं. लेस रिलायंस ऑन मीडिया. People get information direct from the source and from each other. New style comms must reach beyond media to a complex interactive model. तो अब ये new style के communication आ रही है जो कि interactive models बना रही है. ठीक है, ना सिर्फ आप अपनी बात पहुंचा सकते हैं बल्कि अगर आपकी बात में कोई मसला है तो वो जिन तक आप अपनी बात पहुंचा रहे हैं दे कैन ईजली कम्युनिकेट विद यू एंड दे कैन डिस्कस दैट टॉपिक विद यू एंड दे कैन आइदर लाइक योर टॉपिक और वट एवर यू हैव सेड और डिसलाइक इट. सो दे हैव गॉट सम काइंड ऑफ कंट्रोल ऑन द अदर एंड एज वेल. इसी तरह मेगा ट्रेंड थ्री में अगर आप देखें फ्रेगमेंटेशन के अ फ्यू सेंट्रलाइज चैनल्स पीपल गॉट मोस्ट इन्फॉर्मेशन फ्रॉम अ हैंडफुल ऑफ न्यूज मीडिया. तो बड़े ही सेंट्रलाइज चैनल्स हुआ करते थे. अब तो देखें टीवी चैनल्स भी बढ़ गए हैं तो ये भी इसी वजह से हुआ है कि थोड़ी सी आज़ादी आनी शुरू हुई है और उसमें लिबरेशन आनी शुरू हुई है, फ्रीडम ऑफ स्पीच आनी शुरू हुई है. तो उसकी वजह से द गवर्नमेंट्स आर नाउ फोर्स्ड टू अलाउ न्यू टीवी चैनल्स एज वेल. तो आप देखें कितने टीवी चैनल्स हैं और वो डिफरेंट मैसेजेस दे रहे होते हैं लेकिन स्टिल जो है वो टीवी चैनल्स कितने हो सकते हैं, 100 हो सकते हैं, 150, 200, 500 हो सकते हैं लेकिन स्टिल दे आर लिमिटेड एंड दे कैन ओनली प्रोवाइड यू द इंफॉर्मेशन विच big resource organization are feeding them. ठीक है, people got most information from a handful of news media. उस दौर में तो बहुत सारे थोड़े से न्यूज़ मीडिया होते थे. अगर आपको याद हो तो पाकिस्तान में भी सिर्फ PTV हुआ करता था. तो अब जो PTV के ऊपर दिखाया जाए वो पूरे पाकिस्तान की 15-16 करोड़ आवाम देखा करती थी. तो आजकल तो ये सब चेंज हो गया. ऑर्गेनाइजेशन कुड एफिशेंटली मैनेज और एटलीस्ट मोनिटर. तो उस दौर में ऑर्गेनाइजेशन उनको मैनेज भी करती थी या मॉनिटर तो जरूर ही करती थी कि किस किस्म की बात उस पर कही जा रही है. लेकिन अ ह्यूज क्लाउड ऑफ इंटरेक्शन अब आ चुका है और कन्वर्सेशन आर डिस्ट्रीब्यूटेड वेर एवर पीपल फ्रॉम ओपिनियन ब्लॉग्स सोशल नेटवर्क्स यूट्यूब और सेपरेट प्रोवाइडर फॉर द कॉन्टेंट अ प्लेटफॉर्म फॉर द कॉन्टेंट. अगर आप पाकिस्तान में बैठ के एक वीडियो बनाते हैं तो आपकी वो वीडियो अमेरिका में बैठ के लोग देख सकते हैं. तो ऐसा पहले कभी पॉसिबल नहीं था. इसी तरह आपकी वीडियो कनाडा में लोग बैठ के देख सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया यूके में बैठ के देख सकते हैं या अगर आपने कोई पोस्ट फेसबुक के ऊपर की है और उसके ऊपर अपनी कोई ओपिनियन दी है तो वो पूरी दुनिया के अंदर ओपिनियन जाएगी विदाउट एनी चार्जेस. तो ये मीडिया चेंज हो रहा है और चूंकि आप तो IT स्टूडेंट हैं तो मीडिया की चेंज से बहुत ज़्यादा फायदे हैं और इससे बहुत ज़्यादा पोटेंशियल एरियाज भी स्टार्ट हो गए हैं.
तो आपको ये देखना चाहिए कि क्या नए होराइजन्स हैं जो कि इन मीडियम की वजह से आए हैं और इन मीडियम को कैसे एफिशिएंटली यूज़ किया जा सकता है। और इससे जिस तरह मैंने आपको मिसाल दी यूट्यूब के ऊपर, जिस जिस बंदे में बोलने का फ़न है या जिस बंदे के अंदर कोई सिंगिंग म्यूज़िक का टैलेंट है या पेंटिंग का टैलेंट है, वो सिंपली यूट्यूब के ऊपर अपना चैनल बना के और अच्छी खासी वेजेस हासिल कर सकता है। तो ऐसे ही अब आपको पता है कि आपकी एक चीज़ जो आप पाकिस्तान में बैठ के सोशल मीडिया पे अपलोड करेंगे वो दुनिया भर में देखी जा सकती है। तो अब ये कितना आसान हो गया है किसी भी बंदे के लिए अपना पैगाम पूरी दुनिया को भेजना। तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है एज आईटी साइंटिस्ट। इन द फ्यूचर यू विल गो इनटू द डेवलपमेंट एरिया दैट वेदर यू कैन टेक एडवांटेज ऑफ द एग्जिस्टिंग सोशल मीडिया और यू कैन कम अप विद अ न्यू सोशल मीडिया जो कि इसके भी बेहतर हो और उसके अंदर ऐसी चीज़ें हों इंटरेक्शन की जो आज तक नहीं हो सकी, तो लोगों के साथ इंटरेक्शन और ज़्यादा आसान करें। तो इसका अब जो अगला एरा आ रहा है, बल्कि फ्यूचर करीब के अंदर, ये सोशल वेबसाइट्स और सोशलिज्म का स्ट्रक्चर बहुत बढ़ता जाएगा। उसकी एक वजह ये भी है बेसिकली कि अगर जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं और जहाँ जहाँ भी डेवलपमेंट आती है, प्रोग्रेस आती है, तो उस प्रोग्रेस का एक एक डार्क साइड ये होती है कि सोशबिलिटी ख़त्म हो जाती है, बंदे लेस सोशल होना शुरू हो जाते हैं बिकॉज टेक्नोलॉजी के अंदर वो इतने एंगेज हो जाते हैं कि उनके पास टाइम नहीं होता कि वो लोगों के साथ मिल सकें, इंटरेक्ट कर सकें, इवन अपनी फैमिली के लिए टाइम नहीं होता। और यही बात डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर है बिकॉज द पेस ऑफ लाइफ इज़ सो फास्ट एंड दे आर सो मच टेक्नोलॉजी डिपेंडेंट कि अब उनका इंटरेक्शन लोगों के साथ कम होता जा रहा है। उसकी एक मैं छोटी सी मिसाल दूँ कि अगर पुराना दौर होता था तो उसमें रेडियो होता था, टीवी होता था, तो रेडियो सब लोग बैठ के इकट्ठे सुना करते थे, 15-20 लोग, चाहे वो फैमिली मेंबर्स हैं या दोस्तों की कम्युनिटी है, वो इकट्ठे बैठ के रेडियो सुना करते थे। अब व्हेन यू आर लिसनिंग टू अ रेडियो बट यू आर सिटिंग टुगेदर, देन यू विल आल्सो डिस्कस विद ईच अदर एंड दिस विल मेक योर बॉन्ड विद ईच अदर इवन स्ट्रॉन्गर। और इसी तरह फैमिली में भी व्हेन यू आर सिटिंग अराउंड टीवी, अब टीवी देखा जा रहा है तो आप टीवी के सामने बैठे हैं, यू आर सिटिंग इन फ्रंट ऑफ टीवी एंड ऑल द फैमिली मेम्बर्स आर सिटिंग, तो अब उसमें सिर्फ टीवी नहीं देखा जा रहा, आपस में भी इंटरेक्शन हो रही है, बातें हो रही हैं, तो उससे आपका बॉन्ड मजबूत हो रहा है। लेकिन ये जो नई टेक्नोलॉजीज आती हैं, फॉर एग्जांपल इंटरनेट का अगर मैं एग्जांपल दूँ, तो अगर इंटरनेट आ गया है तो आप टीवी पे बैठ के तो सिर्फ एक प्रोग्राम देख सकते हैं या टीवी के ऊपर कितने चैनल्स आ सकते हैं, मैक्सिमम 100 चैनल आ सकते हैं, वही 100 के 100 चैनल आप इंटरनेट पर भी देख सकते हैं, ठीक है। और डेवलप्ड कंट्रीज में तो चूंकि इंटरनेट की स्पीड भी काफ़ी होती है तो इट हैज़ बिकम वेरी इजी फॉर दोज पीपल टू वॉच दीज प्रोग्राम्स। अब टीवी पे तो आप वही प्रोग्राम देख सकेंगे जो टीवी आपको दिखा रहा है, लेकिन वही टीवी चैनल वालों ने अपनी वेबसाइट बनाई हुई है, इफ़ यू गो देयर ऑन देयर वेबसाइट यू कैन ऑल्सो वॉच दोज एपिसोड विच विल कम नेक्स्ट वीक ऑन द टीवी, तो आप सारी एपिसोड भी देख सकते हैं। इसकी वजह से क्या हुआ है कि लोगों में, अब फॉर एग्जाम्पल 5 लोग हैं एक फैमिली के अंदर, टीवी के दौर में तो वो 5ों टीवी के सामने बैठा हुआ करते थे, अब उन 5ों के पास अपना अपना मीडियम होता है, इंटरनेट होता है या मोबाइल फ़ोन होता है, आईफोन होता है, वो अपने अपने कमरे में बैठ के उसी के साथ खेलते रहते हैं और अपना टाइम पास करने, मकसद तो यही होता है कि अपना टाइम पास करना। अब उससे क्या हुआ है कि वो सेपरेट हो गए, तो एक तो ये वजह भी है और दूसरी वजह वैसे भी पेस ऑफ लाइफ इतनी ज़्यादा है यूरोपियन कंट्रीज़ में, डेवलप्ड कंट्रीज़ में, कि उसकी वजह से दे डोंट फाइंड इनफ टाइम टू मीट देयर फ्रेंड्स एंड फैमिली, तो उस वजह से वो बॉन्ड कमज़ोर होता जा रहा है। तो जब भी इस तरह के सोशल मीडिया सामने आता है या इस तरह का प्लेटफॉर्म सामने आता है जिसके ऊपर आप उन लोगों से भी रोज़ मिल सकें जिनसे अदरवाइज पॉसिबल नहीं है, ठीक है, अब फॉर एग्ज़ाम्पल आपके 100 फ्रेंड हैं तो आप एक दिन में उन 100 के 100 के साथ बात कर सकते हैं। तो अगर सोशल मीडिया ना हो तो आप अगर एक दिन में उन 100 को मिलना चाहें, कभी नहीं हो सकता कि आप एक दिन में 100 लोगों को मुख्तलिफ जगहों पे जाकर मिल सके, ठीक है। तो देखिए कितना उसने इकट्ठा करने मदद दी है। तो मकसद जो मैंने ये सारी बात करने का मकसद ये था कि बिकॉज ऑफ द टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट पीपल स्टार्टेड फीलिंग दैट दे आर बिकमिंग लोनली, ठीक है। अब वो कहीं अंदर वो चीज़ ज़रूर होती थी
कि सोशल बॉन्ड कमज़ोर होता जा रहा है। तो जब ये सोशल मीडिया आया और जब उसने एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया तो लोगों को इसने इतना अट्रैक्ट किया कि लोग अब इसको यूज़ करते हैं, और ना सिर्फ अपने घर के अंदर बैठ के वो बहुत सारे लोगों से रोज़ मिलते हैं बल्कि उनके साथ बातें भी करते हैं, और फिर वो बॉन्ड दोबारा मजबूत होना शुरू हो रहा है। तो वैसे भी कहा भी जाता है कि ह्यूमंस आर सोशल एनिमल्स, तो हम सोशल हैं, हमारी ये इननेट है, हमारी नेचर के अंदर है कि हम सोशल बनना पसंद करते हैं। हम अकेले ज़्यादा देर रहें तो हमें एंग्जाइटी डिप्रेशन होना शुरू हो जाता है। तो दैट इज़ वाई दिस सोशल मीडिया इज़ बिकमिंग सो पॉपुलर। और अब आप देखें कि आजकल के दौर में जिनके पास इंटरनेट कनेक्शन है तो वो मैक्सिमम टाइम इंटरनेट के ऊपर अगर गुजारते हैं तो मैक्सिमम टाइम सोशल वेबसाइट्स पे गुजारते हैं, या वो फेसबुक यूज़ कर रहे हैं, या वो यूट्यूब यूज़ कर रहे हैं, या वो ट्विटर यूज़ कर रहे हैं, या इस तरह के और सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स हैं वो यूज़ कर रहे हैं। तो ये चीज़ चेंज हो रही है, ठीक है। तो अब हम आते हैं एक नए मेगा ट्रेंड की तरफ, न्यू वेब लैंडस्केप। अब पहले क्या होता था कि कम्युनिकेशन जो हुआ करती थी वो पुश हुआ करती थी, ठीक है, आपके ऊपर फोर्स की जाती थी कम्युनिकेशन। द वेब वॉज अ चैनल फॉर पुशिंग आउट इन्फॉर्मेशन। तो इवन इंटरनेट जो होता था, पुराना इंटरनेट, अब तो सोशल मीडिया का इंटरनेट है, ठीक है, पुराने से मेरा मतलब ये है कि जब सोशल मीडिया नहीं होता था तो उस इंटरनेट में, फॉर एग्जाम्पल आई थिंक फ्रॉम 1995 टू 2005, ये एक ऐसा दौर था जब सिंपल जो वेबसाइट्स होती थी वो क्या करती थी, वो दे यूज टू पुश आउट इन्फॉर्मेशन। साइट्स वर स्टैटिक ई ब्रोशर्स, द वेब वॉज यूटिलिटेरियन, पीपल फेल्ट न्यूट्रल अबाउट इट। तो जो वेबसाइट्स भी होती थी किसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, या किसी शॉप के बारे में, या किसी और तरह की इंफॉर्मेशन के बारे में, तो वो स्टैटिक होती थी, उनके ऊपर सिर्फ न्यूज़ होती थी, या अगर किसी कंपनी की वेबसाइट है तो उनके प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन होती थी, दैट्स इट। तो उस दौर में, तो इसका मतलब है कि ये ऑर्गेनाइजेशंस या दूसरे इदारे जो हैं जिनकी वेबसाइट होती थी या जो इंटरनेट यूज़ करते थे, दे आर जस्ट लाइक पुशिंग इन्फॉर्मेशन ऑन टू यू। लेकिन आजकल क्या हो रहा है कि आजकल पुलिंग इन्फॉर्मेशन हो रही है, ठीक है, वो मालूम करना चाहते हैं, क्योंकि लोग, द पीपल स्पेंड मोस्ट टाइम ऑन एन इंटरेक्टिव सोशल मीडिया, द सोशल वेब इज इनफॉर्मल, इमर्सिव एंड इमोटिव। तो अब लोग क्या करते हैं कि अब उन्हें खुद एहसास होता है कि वी नीड इन्फॉर्मेशन, दे गो ऑन डिफरेंट वेबसाइट। फॉर एग्जाम्पल इफ यू वॉन्ट टू डू शॉपिंग, इट इज़ वेरी इजी टू गो ऑनलाइन द वेब ऑन द वेबसाइट ऑफ दैट शॉप वेर यू वॉन्ट टू गो। जिसकी एक सिंपल मिसाल दूँ, अगर आपने चेनवन से शॉपिंग करनी है, हैंगटन से शॉपिंग करनी है पाकिस्तान में, तो आप क्या करेंगे कि आप हैंगटन के, आपको शॉप पे जाना पड़ेगा, ठीक है, उस शॉप में मे बी अब हैंगटन की बहुत सारी आउटलेट्स हैं आपके, फॉर एग्जाम्पल इस्लामाबाद की एग्जाम्पल दें तो इसमें चार पांच आउटलेट्स हैं डिफरेंट हैंगटन की, और ऐसा भी हो सकता है कि एक आउटलेट पे ज़्यादा उनकी वैरायटी पड़ी है और एक पे कम पड़ी है। तो अगर आपने हैंगटन से शॉपिंग करनी है या चेनवन से शॉपिंग करनी है, तो यू विल हैव टू गो टू द ऑल आउटलेट्स ऑफ चेनवन टू फाइंड द वेरी सूटेबल थिंग फॉर यू। लेकिन अगर आप वेबसाइट्स पे चले जाएं, चेनवन की वेबसाइट पे, हैंगटन की वेबसाइट पे, इंटरनेट पे, तो आपको जितनी भी प्रोडक्ट्स चेनवन ऑफर कर रहा है या हैंगटन ऑफर कर रहा है वो सब के सब आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगी, ठीक है। आप ना सिर्फ वहाँ से शॉपिंग भी कर सकते हैं ऑनलाइन शॉपिंग, या अगर वहाँ से सेलेक्ट कर लें और फिर वहाँ से इंफॉर्मेशन देखें कि ये किस आउटलेट पे मौजूद है और सिंपली आप वहाँ चले जाएं। तो इट हैज़ बिकम द लाइफ वेरी इजी। नाउ द बेसिक पर्पज ऑफ टेलिंग यू दिस एग्जाम्पल इज दैट इवन द पीपल हैव स्टार्टेड पुलिंग द इन्फॉर्मेशन। अब हम भी चाहते हैं कि हम इंटरनेट पे जाएं और वहाँ से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हासिल करें। तो जो ही कोई, अगर आप देखेंगे टीवी के ऊपर कोई न्यूज़ आती है तो लोग दे स्टार्ट गोइंग टू द वेबसाइट ऑफ दोज न्यूज़पेपर टू फाइंड आउट मोर डिटेल अबाउट इट, क्योंकि टीवी के वेबसाइट्स के ऊपर आप इजीली जाके देख सकते हैं, और मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल की वेबसाइट पे जाके आप इन्फॉर्मेशन को देख सकते हैं, बल्कि दुनिया के न्यूज़ जिन जो न्यूज़ चैनल आपके पास नहीं आ रहा, फॉर एग्जाम्पल CNN, BBC नहीं आ रहा, यू कैन सिंपली गो ऑन देयर वेबसाइट एंड फाइंड आउट इन्फॉर्मेशन अबाउट एनी न्यूज। तो नाउ यू आर मोर इन टू पुलिंग इन्फॉर्मेशन। पहले तो जो ऑर्गेनाइजेशन होती थी वो आप पे फोर्स करती थी इन्फॉर्मेशन, लेकिन आजकल लोग ज़्यादा टाइम ही नहीं इंटरेक्टिव मीडिया पर और सोशल मीडिया पर और इस तरह की वेबसाइट पे गुजारते हैं। अब जिस तरह पुराने वक्त में
ये जितनी जिस तरह यहाँ पर बात की गई है कि साइट्स जो थी वो स्टैटिक ई ब्रोशर्स होते थे, ठीक है, इंटरनेट के ब्रोशर्स होते थे कि वो सिंपली अपनी इंफॉर्मेशन उधर पोस्ट करते थे, लेकिन वो इंफॉर्मेशन अबाउट देयर प्रोडक्ट्स और अबाउट देयर गुड्स। लेकिन आजकल क्या है कि आप ना सिर्फ वो प्रोडक्ट देख सकते हैं, उसको लाइक कर सकते हैं, डिसलाइक कर सकते हैं, उसके नीचे कमेंट लिख सकते हैं। इसी तरह अगर आप न्यूज़ चैनल की भी वेबसाइट पर जाएं, तो पहले तो न्यूज़ चैनल की वेबसाइट पर सिर्फ न्यूज़ लिखी होती थी, लेकिन आजकल उस न्यूज़ के नीचे ऑप्शन होती है कि आप जाके अपना कमेंट भी कर सकते हैं, आप एक डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं, फिर जो और लोग आकर उस न्यूज़ को पढ़ेंगे वो आपकी डिस्कशन को देख के लाइक डिसलाइक भी कर सकते हैं और आपकी डिस्कशन का एक हिस्सा भी बन सकते हैं और आपसे बात कर सकते हैं। तो इस तरह इट हैज टोटली चेंज्ड नाउडेज। और है जी न्यू जर्नलिज्म, के अब जर्नलिज्म भी चेंज हो रहा है। तो ओल्ड एरा में क्या होता था कि ऑर्डर्ड एंड प्रेडिक्टेबल, द वर्ल्ड ऑफ प्रेस रिलीजेस, न्यूज कॉन्फ्रेंसिस एंड इंटरव्यूज वॉज वेल ऑर्डर। अब जर्नलिस्ट न्यू द रूल्स ऑफ गेम एंड वर प्रडिक्टेबल। तो जर्नलिस्ट जो होते थे वो हमेशा कोई ना कोई बायसनेस होती है जर्नलिस्ट की, और वो एक खास पोलिटिकल पार्टी को सपोर्ट कर रहे होते हैं, ये एक खास तबके को सपोर्ट कर रहे होते हैं। तो पहले तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा होती थी और उन्हें पता होता था कि दे न्यू द रूल्स ऑफ द गेम, कि क्या किस तरह की न्यूज़ देनी है लोगों को, इलेक्शन से पहले किस तरह की न्यूज़ देनी है, इलेक्शन के बाद किस तरह की न्यूज़ देनी है, और किस पार्टी के मुतालिक क्या ज़्यादा न्यूज़ देनी है। और इसके अंदर जहरी बात है करप्शन भी हुआ करती थी कि इफ़ पार्टी इज़ गिविंग देम सम फंडिंग और इफ़ दे आर ब्राइबिंग देम देन दे वुड गिव मोर इन्फॉर्मेशन अबाउट दैट पार्टी एंड दे वुड ऑल्सो दे वुड टॉक अबाउट इट मोर एंड दे वुड अप्रिशिएट दैट ऑर्गेनाइजेशन मोर। तो इस तरह की करप्शन रिलेटेड थिंग्स भी हुआ करती थी। एंड बैलेंस प्रोफेशनलिज्म एंड अकाउंटेबिलिटी जो होती थी वो इतनी नहीं हुआ करती थी। लेकिन आजकल क्या है कि मेसी एंड ओपिनियनेटेड, ह्यूज एंड डिस्ट्रीब्यूटेड, एवरी वन कैन रिपोर्ट, ठीक है, ईच साइड्स इज आर ओन रूल, ईच सेट्स इज आर ओन रूल्स, नो ऑब्लिगेशन टू बी बैलेंस्ड, और कॉम्प्लिकेटेड रिसोर्सेज फॉर इनएक्यूरेसी, ओपिनियन डोमिनेट्स कॉन्टेंट्स। तो अब कॉन्टेंट से ज्यादा ओपिनियन ज्यादा मैटर करती है। और अब तो ऐसा होता है कि अगर एक न्यूज़ है तो उसके नीचे जो कमेंट्स होते हैं वो ज्यादा मैटर कर रहे होते हैं, लोग न्यूज़ से ज्यादा उन कमेंट्स पे डिस्कशन कर रहे होते हैं। तो इसका मतलब है कि लोग जानना चाहते हैं कि न्यूज़ तो एक स्टैटिक चीज़ है, एक चीज़ किसी एक खास इंसिडेंट के बारे में, इवेंट के बारे में अगर न्यूज़ आ गई है तो वो एक स्टैटिक है, लेकिन लोग जानना चाहते हैं कि बाकी लोग इस न्यूज़ के बारे में क्या सोचते हैं। तो वो ना सिर्फ उन वेबसाइट पे जाके बाकी लोगों की कमेंट्स पढ़ सकते हैं, बल्कि अपने कमेंट पोस्ट कर सकते हैं, उनके कमेंट्स के ऊपर डिस्कशन कर सकते हैं, बल्कि एक नए टॉपिक स्टार्ट हो जाते हैं। तो अब इससे ओपिनियनेटेड ज़्यादा हो गया। ओपिनियनेटेड से मुराद यही है कि लोग अपनी ओपिनियन ज़्यादा पोस्ट करना शुरू हो गए। सिमिलरली आप अगर फेसबुक पे भी जाएं, अगर किसी एक बंदे ने कुछ शेयर किया है तो उसके नीचे फिर कमेंट्स जब स्टार्ट होते हैं तो एक नया ही टॉपिक स्टार्ट हो जाता है। तो लोग ओपिनियन की तरफ ज़्यादा जाते हैं कि अदर पीपल व्हाट दे आर थिंकिंग एंड दे लाइक टू टॉक अबाउट दैट एंड दे लाइक टू टॉक अबाउट ऑल द एस्पेक्ट्स ऑफ एनीथिंग, एनी न्यूज़ और एनी डिस्कशन। तो इट हैज़ बिकम नाउ टोटली चेंज, द ओल्ड एरा वॉज डिफरेंट एंड द न्यू रियलिटी इज टोटली डिफरेंट। ओके, फॉर एग्जाम्पल मैंने इंटरनेट पे जाके ये देखा कि अगर आप सिर्फ यूके गए, यूके अब काफ़ी छोटा सा मुल्क है, लेकिन अगर सिर्फ यूके, जिसके अंदर 70% 70 मिलियन पॉपुलेशन है, अगर हम सिर्फ उसकी ही फिगर्स देखें कि सोशल मीडिया कितना ज़्यादा यूज़ हो रहा है, तो फेसबुक जो है वो अगर आप देखें कि इसको 30 मिलियन प्लस अकाउंट्स हैं, यानी ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ यूके जो है वो फेसबुक अकाउंट ज़रूर रखती है, ठीक है। इसी तरह 10 मिलियन यूके अकाउंट्स हैं ट्विटर के, ठीक है, और विच इज़ ग्रेटर देन न्यूज़पेपर सेल्स।
अब न्यूज़पेपर के सेल से भी ज़्यादा ट्विटर के ऊपर बातें होती हैं, ट्विटर के ऊपर ट्विटर के साथ मेंबरशिप है। अब 10 मिलियन कॉपीज़ तमाम न्यूज़पेपर की डिस्ट्रीब्यूट नहीं होती यूके में, लेकिन 10 मिलियन यूके अकाउंट्स हैं ट्विटर के, और 5% ऑफ यूजर्स राइट 75% ऑफ ट्वीट्स, और उसके अंदर 5% ऐसे लोग होते हैं जो 75% ट्वीट्स लिखते हैं। कहने का मतलब है कि लोग इतने ज़्यादा एक्टिव है कि वो इतने ज़्यादा ट्वीट्स करते हैं, और कुछ लोग तो इतने ज़्यादा एक्टिव होते हैं कि आउट ऑफ दिस 10 मिलियन 5% ऐसे लोग हैं जो कि 75% ट्वीट्स लिखते हैं, ठीक है, और बाकी लोग उनके ऊपर कमेंट्स करते हैं। और इसी तरह अगर आप एज वाइज डिस्ट्रीब्यूशन देखें तो ये एज वाइज डिस्ट्रीब्यूशन में लिखी हुई है, जो सबसे बड़ा जो चंक है उसके अंदर वो 18 to 24 के दरमियान के लोगों का है। यंग जनरेशन सोशल मीडिया को ज़्यादा इस्तेमाल करती है, और जो टीन एजर्स हैं, ठीक है, जो कि लेट टीन एज में है और टीन एज में है और 24 तक है। फिर उसके बाद अगर आप देखें तो एक बड़ा चंक है 25 to 34 का, ठीक है। इसी तरह बाकी तो हर तरह के लोग, इवन 65+ भी, उनका भी एक चंक है कि वो लोग भी फेसबुक के ऊपर, तो इट इज इक्वली फेमस एंड पॉपुलर इन ऑल एज ग्रुप्स। तो अच्छा, अब इसकी वजह से इम्पैक्ट क्या पड़ रहा है सोशल मीडिया का? अभी हमने जितनी बातें की तो मैंने आपको ये बताया कि सोशल मीडिया होता क्या है, ठीक है, और इसके अंदर क्या क्या टेक्नोलॉजीज यूज होती हैं। अब इसका सोसाइटी पे कैसे इम्पैक्ट हो रहा है, ये हमारी डे टू डे लाइफ को कैसे इम्पैक्ट कर रहा है। सोशल नेटवर्क्स आर मूविंग टुवर्ड्स पेमेंट्स ऑन दोज प्लेटफॉर्म, फॉर एग्जांपल फेसबुक और यूजिंग बिटकॉइंस। अब फॉर एग्जांपल, अब आपको पता होगा कि अगर आप फेसबुक के ऊपर जाए तो आप देखते हैं कि उसके राइट हैंड साइड पे एक पूरा मेन्यू बना होता है जिसमें एडवर्टीजमेंट होती है, एंड यू विल बी सरप्राइज टू नोटिस दैट ऑल दोज एडवर्टीजमेंट आर यूजर टारगेट ओरिएंटेड। तो मैंने आपको जिस तरह पिछले लेक्चर में बताया था कि यूजर प्रोफाइल्स बनाई जाती हैं और यूजर की इंटरेस्ट्स और हॉबीज को देखा जाता है, तो इसी तरह फेसबुक भी ये चीज़ यूज कर रहा है यूजर प्रोफाइलिंग की, और वो एड्स देते हैं जिस तरह के आपके इंटरेस्ट हैं, या आप जिस तरह की पोस्ट पढ़ते हैं या जिस तरह की पोस्ट पे कमेंट करते हैं। तो उसके अंदर वो जो बार है उसके अंदर आपको ऑनलाइन एड्स नजर आएंगे, और उसमें कोई भी बंदा एड दे सकता है, और उसके बड़े थोड़े से पैसे होते हैं। तो अब बिटकॉइंस एक नई टर्म है, करेंसी यूज हो रही है इंटरनेट के ऊपर, कि आप सिंपली क्रेडिट कार्ड के थ्रू पे करते हैं और आपको कुछ कॉइन्स मिल जाते हैं बिटकॉइंस, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आप $10 खर्च करें तो आपको 100 बिटकॉइंस मिल जाएंगे, फिर उस 100 बिटकॉइन से आप शॉपिंग कर सकते हैं ऑनलाइन, या आप अपना कोई एड अगर फेसबुक के ऊपर पोस्ट करवाना चाहते हैं तो वो करवा सकते हैं। तो अब इससे क्या हो रहा है कि पेमेंट्स भी स्टार्ट हो गई। सिमिलरली फेसबुक के ऊपर अगर आपने देखा हो कि उसके ऊपर काफ़ी गेम्स अवेलेबल हैं, जिस तरह के फॉर्म विली शायद आपने खेली हो, या क्रिकेट की कुछ गेम्स अवेलेबल हैं फेसबुक के ऊपर, तो उन गेम्स में, अब दे आर वेरी सिंपल गेम्स एंड लेकिन उनके अंदर दो बड़ी स्ट्रांग कैपेबिलिटीज हैं। एक तो ये है कि आप वो गेम्स इंटरेक्टिव है, इफ व्हेन यू आर प्लेइंग यू कैन आल्सो प्ले विद योर फ्रेंड्स एंड यू कैन आल्सो प्ले विद अदर अननोन मेंबर्स ऑफ फेसबुक। तो द पीपल हु आर रजिस्टर्ड विद फेसबुक यू कैन सिंपली प्ले विद देम। तो आप अगर क्रिकेट फेसबुक के ऊपर खेलना शुरू करेंगे तो यू आर प्लेइंग इट फ्रॉम पाकिस्तान, एंड अब अनदर पर्सन इज प्लेइंग फ्रॉम इंडिया और इज प्लेइंग फ्रॉम इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया। सो एट द सेम टाइम देर आर पीपल प्लेइंग विद ईच अदर फ्रॉम 4 different countries। तो ये सोशल मीडिया की वजह से, एक तो उसके अंदर, उस गेम के अंदर ये कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि वो इंटरेक्टिव होना चाहिए। दूसरा, उस गेम की जो पावरफुल चीज है वो अब लोग सिंपल से गेम बना के और उससे आप प्रॉफिट भी हासिल कर सकते हैं, उसके ऊपर बिटकॉइंस की शक्ल में आपको मजीद पावर हासिल करने के लिए या गेम में एफिशिएंसी लाने के लिए आप उसके ऊपर पैसे खर्च करें तो वो आपको मजीद पावर देते हैं गेम में, और आप गेम एफिशिएंटली खेल सकते हैं या बाकी प्लेयर से बेहतर खेल सकते हैं। तो देखें, ये एक पूरा बिजनेस वेंचर भी बन गया है और बिजनेस प्लेटफॉर्म भी बन गया है, जहाँ पर आप बैठ के एक सिंपल सी
क्योंकि आप तो आईटी प्रोग्रामर हैं, तो आप सिंपल सी प्रोग्रामिंग करके एक छोटी सी गेम बना के ऑनलाइन फेसबुक पे भी डाल सकते हैं, तो आप उससे कुछ प्रॉफिट हासिल करेंगे और उसमें से वेरी स्मॉल पोर्शन यू विल गिव टू फेसबुक एंड द रिमेनिंग विल बी योर्स. तो इट इज़ नॉट ओनली अ मीडियम ऑफ इंटरेक्टिंग विद पीपल बट इट ऑल्सो टू शो ऑफ योर टैलेंट, जिस तरह मैंने पहले बताया. ठीक है, तो अब ये बेसिकली सोशल मीडिया का इम्पैक्ट है कि अब उसके ऊपर लोगों आप बिजनेसेस भी स्टार्ट कर सकते हैं विदाउट हैविंग एनी फिजिकल आउटलेट. ठीक है, पहले तो दौर में तो बिजनेस स्टार्ट करने के लिए एक शॉप होनी चाहिए, उसके अंदर फिजिकली स्टफ होना चाहिए, फर्नीचर होने चाहिए, लेकिन अब क्या है कि आप सिंपली ऑनलाइन जाएं, एक वेबसाइट बनाएं, उस पर बिजनेस करें, या वेबसाइट नहीं भी अफोर्ड कर सकते तो इस तरह के सोशल मीडिया पे जाएं, दे विल प्रोवाइड यू अ प्लेटफॉर्म, यू कैन सिंपली सेट अप योर बिजनेस, तो आप उधर से कस्टमर को अट्रैक्ट करें. और ये तो एक बड़ा अच्छा मीडियम है बिकॉज यू कैन ईजिली मार्केट योर प्रोडक्ट एज वेल. इससे पहले क्या होता था, अगर आपने एक शॉप खोली है, आपने कोई नई प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करवाई है, तो आपको टीवी चैनल्स को पैसे देने पड़ते थे, न्यूज़पेपर को पैसे देने पड़ते थे, रेडियो को पैसे देने पड़ते थे, ताकि वो अपने आपके प्रोडक्ट के मुतालिक एडवर्टीजमेंट रन करें और चलाएं, और फिर एडवर्टीजमेंट बनाने पर इतना पैसा खर्च होता था. नाउ इट हैज़ बिकम सो ईजी, यू कैन सिंपली पुट द प्रमोशन ऑफ योर प्रोडक्ट ऑन वेबसाइट फॉर फ्री. And at least your friend will have a look at it, and if your friend liked it, they can also tell their own friends, and this way through the word of mouth your marketing will go to the huge number of people. To isse aap dekhen ki medium ne hamari life pe kaise impact kiya hai. Aur दूसरी बात होती थी कि बिजनेस स्टार्ट करने के लिए एक बड़ा कैपिटल जरूरत होती थी, और फिर बिजनेस कोई छोटा मोटा जो स्टार्ट होता था तो वो छोटे लेवल पर ही रहता था, लेकिन अभी जिस तरह के मैंने आपको एग्जांपल दिए हैं कि छोटी सी गेम बना दें, छोटी सी एक एप्लीकेशन बना दें और उसको आप फेसबुक पे रख दें, तो फेसबुक विल गेट ओनली स्मॉल पोर्शन ऑफ देयर ऑफ योर प्रॉफिट एंड द रेस्ट विल बी योर्स. तो इस तरह भी हो सकता है. अच्छा, और पेमेंट स्पेशली मोबाइल और मेकिंग कनेक्शन विद सोशल नेटवर्क सिमिलर टू हाउ पेपॉल रेवोल्यूशनाइज्ड इंडस्ट्री. ओके, अब पेमेंट्स भी होना शुरू हो गई हैं सोशल मीडिया पे. जिस तरह मैंने पहले बताया आपको, आप ना सिर्फ प्रोडक्ट्स खरीद सकते हैं, अपनी प्रोडक्ट्स के बारे में भी रख सकते हैं, इंफॉर्मेशन भी रख सकते हैं, और थ्रू सम चैनल जिस तरह के पेपॉल है, अगर आपने कभी यूज़ किया हो, ये ऑनलाइन आप कहीं पे भी शॉपिंग कर सकते हैं पेपॉल के थ्रू. तो एक ये एक तरह का बैंक है जो कि ऑनलाइन बैंक के तौर पे काम करता है. और सोशल मीडिया कैन क्विकली एंड पॉजिटिवली और एडवर्सली अफेक्ट कंपनी रेपुटेशन. अब इसके ऊपर सोशल मीडिया के ये भी वन ऑफ द कॉन्स भी है कि ना सिर्फ ईजिली आप मार्केट कर सकते हैं अपनी कंपनी को या अपनी प्रोडक्ट्स को, लेकिन उसके ऊपर एक चीज़ एक उसका ड्रॉबैक भी है कि जितनी तेजी से आपकी पॉपुलैरिटी ऊपर जा सकती है उतनी ही तेजी से आपका डिक्लाइन भी हो सकता है. और आपकी अगर कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही तो, और सोशल मीडिया पे आप उसके मुतालिक बात कर रहे हैं, तो पीपल कैन कमेंट एनीथिंग, तो पीपल कैन ऑल्सो ब्रिंग डाउन योर रेपुटेशन एज वेल. तो ये मीडिया, इसलिए सोशल मीडिया चेक भी रखता है बिजनेसेस के ऊपर कि आप जिस तरह के क्लेम कर रहे हैं या अपनी जो प्रोडक्ट्स आप लोगों तक पहुंचा रहे हैं या अपनी बात जो पहुंचा रहे हैं, तो उस बात में कितना वजन है और वो बात ठीक है कि नहीं है, और उसकी क्वालिटी क्या है, या प्रोडक्ट जो आप डाल रहे हैं उसकी क्वालिटी क्या है. तो ये कैन ईजिली बी जज्ड बाई पीपल बिकॉज देर आर सो मैनी पीपल सिटिंग ऑन सोशल मीडिया, दे विल ईजिली कमेंट ऑन इट एंड दे कैन आइदर ब्रिंग डाउन योर रेपुटेशन और दे कैन प्रमोट योर प्रोडक्ट और वट एवर यू वॉन्ट टू सेल. ओके, सोशल मीडिया इम्पैक्ट की अगर हम बात करते हैं तो एक लिंक्ड इन सोशल वेबसाइट है, अगर हमने देखी हो तो इसके 100 मिलियन यूजर्स हैं वर्ल्ड वाइड. ठीक है, और ये सिर्फ यूएस के इसके 44 मिलियन यूजर्स हैं. इसी तरह अगर हम फेसबुक को देखें तो इसके 175 मिलियन यूजर्स हैं. ठीक है, और 175 मिलियन यूजर का मतलब क्या है, तकरीबन 17 करोड़ ठीक है यूजर्स. इसी तरह ट्विटर के 200 मिलियन यूजर्स हैं वर्ल्ड वाइड.
तो आप देखें कि इनकी पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा लगाएं, ये हमने सिर्फ तीन की बात की। इसी तरह अगर आप यूट्यूब को देखें तो उसके भी इसी तरह के मेंबर्स होंगे, शायद इनसे भी ज़्यादा हों। दैट्स ग्रेट फॉर द इंडस्ट्री, बट वाई एम आई यूटिलाइजिंग सोशल मीडिया? अब इंडस्ट्री नॉलेज के लिए आप सोशल मीडिया यूज़ कर सकते हैं। ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू कीप अप विद ऑल इंडस्ट्री पब्लिकेशंस, बिकमिंग कनेक्टेड हेल्प्स पिन पॉइंट हॉट इशूज़। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका अपना कोई बिजनेस है या आप इंडस्ट्री से रिलेटेड है, तो इट इज़ वेरी इजी फॉर यू टू कीप एन आई ऑन द अदर कंपेटिटर्स, जो और बिजनेसेस हैं या और इंडस्ट्री है, उसके उसके बारे में पता लगाना बहुत आसान हो गया। ठीक है, उनकी क्या नई प्रोडक्ट्स आ रही हैं और क्या वो फ्यूचर में क्या करना चाह रहे हैं, तो उनके ऊपर ये अब बड़ा आसान हो गया है अगर आप ये वाले मीडियम यूज़ करेंगे। और फिर आपको ये भी पता चल जाता है, क्योंकि आजकल हर वेबसाइट, हर सोशल मीडिया मीडियम वेबसाइट, वो ये कमेंट्स की ऑप्शन ज़रूर प्रोवाइड करते हैं, तो आपको अंदाज़ा हो जाता है कि आपके जो कंपेटिटर्स हैं, आपका जिनके साथ मुकाबला है, वो जो कंपनीज हैं, उनकी कौन सी चीज़ें लोगों में ज़्यादा मशहूर हो रही हैं, कौन सी चीज़ें लोग नापसंद कर रहे हैं, किन चीज़ों पे लोग ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं। और इवन आपको ये भी पता लगता है कि उन प्रोडक्ट्स के अंदर ऐसी क्या बात है कि लोग ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, बिकॉज पीपल ऑल्सो टेल यू दैट वट काइंड ऑफ थिंग दे लाइक इन द इन अ सर्टन प्रोडक्ट। तो आपको ये सारी इंफॉर्मेशन घर बैठे बैठे और सिंपली उन मीडियम के ऊपर जाकर दूसरी इंडस्ट्री के जो कि आपके कंपेटिटर्स हैं उनके मुतालिक मालूम हो सकती हैं। इसी तरह बिल्डिंग अ पर्सनल ब्रांड, कीप योर कॉन्टैक्ट्स एंड मेंटेन नॉलेज इवन वैन चेंजिंग कंपनीज आर और करियर्स, डिवेल्प अ मोर कॉम्प्रिहेंसिव स्किल सेट। तो अब आप क्या कर सकते हैं, आप अपना एक पर्सनल ब्रांड भी बना सकते हैं। ठीक है, आप एक, जिस तरह मैंने आपको पहले एग्जांपल दी, यूट्यूब के ऊपर लोगों ने चैनल्स बनाए, कुछ ख्वातीन ऐसी हैं जिन्होंने अपने मेकअप के चैनल बनाए हुए हैं, वो मेकअप ट्यूटोरियल्स बताते हैं, लोगों को मेकअप की टिप्स बताते हैं, तो उससे वो बहुत सारी औरतों को अट्रैक्ट करते हैं। फिर जब वो अट्रैक्ट करते हैं, औरतें रोज़ आकर उनकी यूट्यूब के ऊपर वीडियोज़ सुनते हैं, तो फिर क्या करते हैं, गूगल उन औरतों के साथ कॉन्टैक्ट करते हैं और उन वीडियोज़ के ऊपर अपने एड्स लगाते हैं और उन औरतों को पे करता है जिनके वो चैनल्स हैं। फिर इससे ये भी फायदा होता है कि वो जो कुछ भी अपने चैनल में कहें, फॉर एग्जांपल कंपनीज उनको कांटेक्ट करती हैं कि आप अपने चैनल में जब बात कर रही होती हैं तो बीच में हमारी प्रोडक्ट की बात कर दें क्योंकि आपके इतने सब्सक्राइबर्स हैं। तो आप एक अपना एक पर्सनल ब्रांड भी बना सकते हैं, यानी पर्सनल ब्रांड से मुराद आप खुद एक प्रोडक्ट हैं, आप अपने आप को सेल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने कोई ख़ास क्वालिफिकेशन ली हुई है, तो आप जाएं और अपने वेबसाइट, अपने पेज बनाएं फेसबुक के ऊपर और उसमें अपनी तमाम इन्फॉर्मेशन लिखें और लोगों को बताएं कि आपके पास क्या क्या टैलेंट है, क्या क्या स्किल है। तो आप अपना एक पर्सनल ब्रांड लोगों तक पहुंचा रहे हैं और उसको टेस्ट करना भी बहुत आसान है, बिकॉज वेन यू पुट समथिंग ऑन द इंटरनेट, पीपल विल टेल यू वेदर दैट थिंग इज़ गुड और बैड। ठीक है, तो इससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि आप जो अपने आप को टैलेंटेड समझ रहे हैं तो हकीकत में आप कितने टैलेंटेड हैं, या जो स्किल आपके पास है उसके अंदर क्या कमी बेशी है जिसको आप दूर कर सकते हैं। ठीक है, उसकी स्ट्रेंथ वीकनेसेस का आपको पता चलेगा। तो आपको अपना, आप अपने आप को एज ए ब्रांड भी पेश कर सकते हैं, जो कि पहले ऐसा पॉसिबल नहीं था। पहले अगर पुराने दौर में देखें, जब सोशल मीडिया नहीं होता था या इवन इंटरनेट भी नहीं होता था, तो उस दौर में आपको अपने आप को सेल करना बहुत मुश्किल होता था। इवन जॉब भी ढूंढनी आपको अगर पड़ती थी तो आप बीसियों दफ्तरों के चक्कर लगाते थे और जॉब ढूंढते थे। लेकिन अब सोशल मीडिया वेबसाइट्स आ गई हैं। अगर आपने monster.com का नाम सुना हो, वो वेबसाइट एक बहुत बड़ी वेबसाइट है जिसपे आप कंपनीज को ढूंढ सकते हैं, कंपनीज में अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन, कंपनीज सूटेबल कैंडिडेट को ढूंढ सकती हैं। इसी तरह पाकिस्तान के भी कुछ वेबसाइट्स हैं जो कि आपको जॉब्स के मुतालिक बताती हैं, जो नई जॉब्स आई हैं। ठीक है, आप उन जॉब्स को पढ़ें, उनके ऊपर कमेंट करें और एम्प्लॉयर के साथ कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। ठीक है, आप जॉब के मुतालिक अगर ज़्यादा जानना चाहते हैं कि उसकी सैलरी कितनी है या उधर स्ट्रक्चर कैसा है कंपनी का या वर्किंग एनवायरनमेंट कैसी है, तो आप ना सिर्फ जाएं वो जॉब पढ़ें, उसके नीचे कमेंट लिखें या फिर एम्प्लॉयर को भी कॉन्टैक्ट करें। ठीक है, इस तरह एक rosy.com है पाकिस्तान की वेबसाइट है, naukri.com है जो कि पाकिस्तानियों ने बनाई हुई है। तो देखें, इंटरनेट की वजह से और सोशल मीडियम की, क्योंकि ये rosy.com और naukri.com भी सोशल वेबसाइट्स हैं, बिकॉज दे अलाउ यू टू गो देयर एंड कम्युनिकेट विद एम्प्लॉयर्स
And other way around, employers can also communicate with you and they can also talk to the suitable candidates. तो ये इस तरह के medium पहले यानी ये life को easy कर रहे हैं, क्योंकि हम ये इस time पढ़ रहे हैं कि impact क्या है social media का. तो लाइफ को ये आसान कर रही है. हमारे बहुत सारे एरियाज ऑफ लाइफ हैं जिसके अंदर पहले बहुत मुश्किल हुआ करता था, तो अब लाइफ इज बिकमिंग इजियर विद द टाइम. ऑफ कोर्स देर आर सम ड्रॉबैक्स एज वेल, देर आर सम बैड थिंग्स आल्सो कमिंग बिकॉज ऑफ दिस. लेकिन फॉर एग्जांपल जिस तरह मैंने आपको बताया कि सोशल मीडिया एक तरफ तो आपको कनेक्ट भी कर रहा है लोगों के साथ, लेकिन दूसरी तरफ वो एक तरह से दूर भी लेता जा रहा है. क्योंकि आप जब ज्यादा टाइम सोशल मीडिया पे गुजारेंगे तो आपका जो बहुत ही क्लोज बंदा है जो आपके घर में रह रहा है फॉर एग्जांपल, आप उससे कभी बात नहीं कर सकेंगे. आप हर टाइम अपने कमरे में रहेंगे और फेसबुक पे लोगों से बात कर रहे होंगे, तो वो जो दूसरे कमरे में आपका भाई है या बहन है तो वो भी लगे हुए हैं, वो अपने फेसबुक पे काम कर रहे हैं, तो आप एक दूसरे से इंटरेक्शन. ये तो एक छोटी सी मैंने एग्जाम्पल दी आपके पर्सनल लाइफ में से. इस तरह के ड्रॉबैक्स भी हैं और इवन कंपनीज के लिए भी ड्रॉबैक है. जिस तरह मैंने प्रीवियस स्लाइड में बताया कि कंपनीज कैन आइदर बेनिफिट फ्रॉम द सोशल मीडिया बाय पुटिंग देयर प्रोडक्ट एंड बाय प्रमोटिंग देयर प्रोडक्ट टू अ लार्ज ऑडियंस, बट एट द सेम टाइम दैट लार्ज ऑडियंस कैन क्रिटिसाइज ऑन द प्रोडक्ट एंड कैन ऑल्सो ब्रिंग डाउन द रेपुटेशन ऑफ द प्रोडक्ट. तो ये टू वे स्ट्रीट है, तो आपको क्रिटिसिज्म भी बर्दाश्त करना पड़ता है, बट ऑफ कोर्स क्रिटिसिज्म आपको हमेशा ऊपर लेकर जाता है, ठीक है. और इसी तरह अगर इसके कुछ कॉन्स हैं तो प्रोज भी हैं, ठीक है, कुछ एडवांटेजेस भी हैं, वीकनेसेस भी हैं. लेकिन बात हो रही थी कि बिल्डिंग अ पर्सनल बॉन्ड, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड पर्सनल ब्रांड, सॉरी, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड दिस इज bringing a lot of change in the people getting employment, and the employment has become a lot easier than before. And initially you only used to you were only able to apply to the local industry, because jinke aap newspaper mein ads padha karte the aap sirf wahan apply kar sakte the. Bahar agar aapne apply karna hota tha to bahut mushkil hota tha, ya to post ke through hota tha ya fir koi agencies agents hua karte the, aur agents bhi fir agar corrupt ho to wo aapse bahut sare paise ant liya karte the. To there used to be a lot of difficulties in applying abroad. Lekin aaj kal aap Pakistan mein baithe hain, Australia mein apni CV डाल दें, अमेरिका में डाल दें, यूरोप में डाल दें, तो सोशल मीडिया और वेबसाइट की बदौलत और आजकल की नई टेक्नोलॉजी की बदौलत इट हैज द लाइफ इज बिकमिंग इजियर विद द टाइम. अच्छा, इसी तरह बिकमिंग मोर इफेक्टिव एट नेटवर्किंग, ठीक है. पहले लोगों के साथ आप कम्युनिकेट करना या नेटवर्क बनाना कोई आसान काम नहीं होता था, ठीक है, क्योंकि नेटवर्क ऐसे ही नहीं बनता. आपको सोशलाइज करना पड़ता है लोगों के साथ, उनसे मिलना जुलना पड़ता है, उनकी गमी खुशी में शामिल होना पड़ता है, ठीक है. तो उस दौर में सोशलाइज होना और नेटवर्किंग बनाना इट यूज टू बी वेरी डिफिकल्ट. नेटवर्किंग इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट टू गेट बेटर जॉब और टू लिव हैप्पीली इन द सोसाइटी, टू टेल योर प्रॉब्लम्स टू अदर पीपल, टू शेयर योर प्रॉब्लम्स विद अदर पीपल. बट नाउ डेज इट इज बिकमिंग वेरी easy to make a good network of good people. ठीक है, आप अपने ख्याल के लोग, और वो नेटवर्क में बाहर के लोग भी शामिल हो सकते हैं, ठीक है. यूरोप का कोई बंदा है, वो आपके व्यूज के साथ एग्री करता है, तो ही और शी विल बिकम फ्रेंड्स विद यू. तो आप का जो नेटवर्क होता जाएगा वो ग्लोबल होता जाएगा. लेकिन इससे पहले ऑफकोर्स नेटवर्किंग यूज टू बी वेरी हार्ड. अ लार्ज नेटवर्क हेल्प्स यू टू कनेक्ट पीपल इवन वेन यू कॉन्ट हेल्प दैम पर्सनली. तो आप कनेक्ट तो हो ही जाते हैं, ठीक है, और उनके साथ जब शेयरिंग करते हैं तो आप उनको हेल्प आउट भी कर सकते हैं. नेटवर्क शुड एक्सपेंड बियॉन्ड कोर बिजनेस कॉन्टैक्ट्स एंड कंपनीज. अब नेटवर्क्स बढ़ते जाते हैं, ठीक है, और बिजनेस कॉन्टैक्ट्स और कंपनीज से भी ज्यादा नेटवर्क. आप नेटवर्क आपका आपका जो नेटवर्क होगा वो किसी भी टॉपिक पे हो सकता है, आपके पर्सनल म्यूचुअल इंटरेस्ट पे हो सकता है. फॉर एग्जाम्पल आप क्रिकेट लाइक करते हैं तो आप किसी इंडियन के साथ दोस्त बन सकते हैं, ऑस्ट्रेलियन के साथ, साउथ अफ्रीकन के साथ, अगर वो भी क्रिकेट पसंद करते हो. देन यू कैन शेयर योर व्यूज, यू कैन टॉक अबाउट क्रिकेट, यू कैन टॉक अबाउट सिमिलर टॉपिक्स. दिस वे यू आर बिकमिंग मोर सोशल, और फिर लोनलीनेस और डिप्रेशन और एंग्जाइटी से आप बाहर आ रहे हैं, तो आपकी लाइफ में सोशलिज्म ज्यादा आ रहा है, ठीक है. तो ये एक फायदा है
और दूसरा सोशल मीडिया सर्कल्स में पेमेंट्स इंडस्ट्री यूजेज लिंक्डइन, ब्लॉग डिस्कशन फोरम्स, यूट्यूब, लेसर एक्सटेंट ट्विटर एंड हाउएवर फेसबुक हैज जस्ट लॉन्च ब्रांच ऑफ। अब सोशल मीडिया सर्कल्स बन रहे हैं, अब पेमेंट्स इंडस्ट्रीज जो हैं वो इन सोशल मीडियाज को यूज कर रही हैं। फॉर एग्जांपल लिंक्डइन जो है वो आपको अलाउ करता है कि आप अपनी ऑनलाइन सीवी बना सकते हैं, अपनी क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंसेस के मुतालिक बता सकते हैं, एंड देन कंपनीज कैन कम एंड लुक एट योर प्रोफाइल्स एंड दे माइट कॉन्टेक्ट यू फॉर हायरिंग यू। तो अब इसके अंदर फिर क्या होता है कि लिंक्डइन वाले कंपनी से पैसे भी लेते हैं, लिंक्डइन वाले उनके एडवर्टीजमेंट भी रखते हैं, या फिर आप अपना अगर सीवी को ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं लिंक्डइन के थ्रू तो आपके थोड़ी सी फीस भी देनी पड़ती है। तो इसी तरह ब्लॉग और डिस्कशन फोरम्स के अंदर भी यही होता है कि इफ़ यू वांट टू स्प्रेड योर मैसेज टू अ लार्जर ऑडियंस देन यू विल हैव टू पे सम काइंड ऑफ फी टू देम, ठीक है, और लोगों तक अगर बात पहुंचानी है। इसी तरह यूट्यूब में भी है कि YouTube में आप पर्सनल अकाउंट बना सकते हैं और उसके अंदर आप अपनी एडवर्टीजमेंट दे सकते हैं, ठीक है। YouTube में अगर आपने एक चैनल बनाया है और उस चैनल के थ्रू आप लार्जर ऑडियंस को अट्रैक्ट कर सकते हैं तो आप उसके ऊपर एड्स भी रखवा सकते हैं, आप अपनी किसी कंपनी का ऐड भी रखवा सकते हैं, गूगल आपसे थोड़े से पैसे लेगा और आपके ऐड ज़्यादा वीडियोज़ के ऊपर आएंगे और ज़्यादा लोगों तक पहुँचेंगे, ठीक है, वो आपके चैनल को देखेंगे। और ट्विटर और फेसबुक पे भी ये सब कुछ है। अब बल्कि फेसबुक ने एक ब्रांच आउट लॉन्च किया है, ब्रांच आउट के अंदर ये है कि जो भी फेसबुक के यूज़र्स होंगे वो अपना एक प्रोफाइल, अपने करियर रिलेटेड प्रोफाइल यानी अपनी सीवी या रेज्यूमे वो ब्रांच आउट के ऊपर रख सकते हैं और फिर जॉब भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। ये बेसिकली ये सब कुछ क्यों हो रहा है, जिस तरह लिंक्डइन की मिसाल दी है या मैंने monster.com की मिसाल दी है, rosie.com, naukri.com और अब एक ब्रांच आउट वेबसाइट भी आ गई है, क्योंकि ये इट इज़ ऑल अबाउट मेकिंग योर पर्सनल ब्रांड, बिकॉज द पीपल हु आर सिटिंग ऑन द वेबसाइट दे हैव गॉट सम काइंड ऑफ स्किल सेट, दे हैव गॉट सम काइंड ऑफ क्वालिफिकेशन एंड ऑफ कोर्स एवरीबॉडी लाइक्स टू हैव अ गुड जॉब, ठीक है। तो जो भी फेसबुक के ऊपर बैठे हुए हैं लोग, व्हाई नॉट व्हाइल सिटिंग एट द फेसबुक यू कुड आल्सो फाइंड अ गुड जॉब एनीवेयर इन द वर्ल्ड। सो एंड हाउ यू कैन गेट दैट गुड जॉब, दैट इफ यू मेक योर प्रोफाइल नोन टू अदर पीपल एंड इफ यू मेक योर प्रोफाइल पब्लिक सो दैट अ लार्ज ऑडियंस कुड वॉच इट, तो उनके अंदर कोई भी ऐसा एम्प्लॉयर हो सकता है जो आपके स्किल सेट को देखे एंड मे बी आपके स्किल सेट में कोई ऐसी चीज़ हो जो उनको मतलूब हो और वो ढूंढ रहे हो ऐसा बंदा, दे कैन ईजिली हायर यू फॉर देयर वर्क। तो इस तरह सोशल मीडिया का एक सर्कल बन रहा है और उस सर्कल के थ्रू आप देखिए, वो एक सर्कल है, उस सर्कल में आप लोगों तक बात पहुंचा रहे हैं, लोग आप तक बात पहुंचा रहे हैं, आप एम्प्लॉयर्स तक अपनी सीवी पहुंचा रहे हैं और एम्प्लॉयर्स आप तक अपनी जॉब ओपनिंग्स या अपनी कंपनी की इंफॉर्मेशन पहुंचा रहे हैं। तो इट इज़ बिकमिंग एन इफेक्टिव सर्कल इन विच दे बोथ पार्टीज आर बेनिफिटेड। अगर हम लिंक्डइन की बात करें तो इट अलाउज यू टू बिल्ड योर नेटवर्क, स्टे इन टच विद करंट एंड फॉर्मर पीयर्स, क्रिएट कम्युनिटी, एक्सपेंड कॉन्टैक्ट लिस्ट एंड इंट्रोड्यूस कनेक्शन, ठीक है। जिस तरह आपका अपना सर्कल है और उस सर्कल में फॉर एग्जांपल अगर आप टीचर हैं और फॉर एग्जांपल बायोलॉजी के टीचर हैं या कंप्यूटर साइंस के टीचर हैं तो लिंक्डइन के ऊपर चूंकि आपका प्रोफाइल जो होगा वो कंप्यूटर साइंस या बायोलॉजी रिलेटेड होगा तो उससे आपके सर्कल में वो लोग आएंगे जो कंप्यूटर साइंस के से किसी न किसी तरह कनेक्टेड हैं, ठीक है, उनका कोई ना कोई ताल्लुक है, इसी तरह या बायोलॉजी के लोग आएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि आपके अपनी पर्सनल इंटरेस्ट के लोग आपके साथ इंटरेक्ट करते हैं और आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट बढ़ती जाती है, तो इस तरह आप पब्लिकली वेल नोन होते जा रहे हैं, ठीक है। इट इज़ ऑल्सो शो केसिंग स्किल सेट, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि आप अपनी स्किल सेट को शोकेस कर सकते हैं और लोगों तक पहुँचा सकते हैं, उनको दिखा सकते हैं। इसी तरह वर्क योर नेटवर्क, मेक योर सेल्फ विजिबल, ठीक है। अब इतने लोग लिंक्डइन पे आ रहे हैं और इतने यूजर्स हैं, 100 मिलियन यूजर्स हैं इस टाइम, ठीक है, और सिंपली सिर्फ यूएस में 44 मिलियन यूजर्स हैं, तो इसका मतलब है इतने लोग लिंक्डइन पे हैं और वो व्यू कर सकते हैं आपकी इंफॉर्मेशन। अगर आप कभी लिंक्डइन पे जाएं और आप एक कोई जॉब तलाश करने की कोशिश करें तो आप हैरान होंगे कि आप देखेंगे कि उसी जॉब से रिलेटेड
जितने कैंडिडेट हैं, जो और लोग वही जॉब ढूंढ रहे हैं, उनके प्रोफाइल्स भी साथ में आने शुरू हो जाती है। यानी अगर आप एज ए एम्प्लॉयर भी हैं तो उन्हीं में से किसी को हायर कर सकते हैं, या उनके साथ आप बात कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट अपना बढ़ा सकते हैं, क्योंकि वो भी आप ही की फील्ड के हैं और वो आप जैसी ही जॉब ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसी तरह यू आर मेकिंग योर नेटवर्क स्ट्रॉन्गर और कॉन्टैक्ट लिस्ट आपकी बढ़ती जा रही है। फाइंड टारगेटेड पीपल विद अ स्पेसिफिक स्किल सेट फॉर हायरिंग और इन्फॉर्मेशन नेटवर्किंग पर्पजेज। जितना मैंने पहले बताया कि एम्प्लॉयर्स फाइंड भी कर सकते हैं लोगों को नेटवर्किंग के लिए, या कोई अगर उनके पास वैकेंसी हो तो हायर करने के लिए भी हायर कर सकते फाइंड कर सकते हैं। तो जी, लिंक्डइन एक मिसाल है सोशल मीडिया की, जिसके अंदर ज्यादातर करियर में हेल्प मिलती है। इसी तरह बहुत सारी और वेबसाइट्स हैं जो कि आपको डिफरेंट बेनिफिट्स देते हैं, लेकिन उन सबका जो बेसिक पर्पज होता है वो होता है इंटरेक्शन विद अदर पीपल। एक ऐसा प्लेटफॉर्म देना जिसपे आप कम्युनिकेट कर सकें लोगों तक अपनी ओपिनियन पहुंचा सकें, लोगों की बात सुन सकें, पढ़ सकें, उनकी ओपिनियन के बारे में जान सकें, या कोई एक नया आप डिस्कशन स्टार्ट कर सकें, या लोगों को अपनी पसंद के मुताबिक बता सकें, या लोगों की चीजों के ऊपर क्रिटिसाइज कर सकें, ठीक है, पॉजिटिव क्रिटिसाइज कर सकें। तो इस तरह आपको मीडिया जो है वो एक सोशल इंटरेक्टिव प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है। तो यहाँ पर आज के हमारा टॉपिक खत्म होता है। तो आज का अगर मैं समराइज करूँ तो आज हमने क्या पढ़ा है, हमने पहले सबसे पहले देखा है सोशल मीडिया क्या होता है, एंड वट आर द डिफरेंट मीडियम्स विच आर बींग यूज इन द सोशल मीडिया, एंड हाउ सोशल मीडिया इज डिफरेंट फ्रॉम अदर ट्रेडिशनल मीडियम्स, ठीक है। उसके बाद हमने ये देखा कि सोशल मीडिया की कौन कौन सी वेबसाइट्स हैं, या कौन कौन सी रिनाउंड किस्म की वेबसाइट्स हैं, उनके ऊपर कितने मेंबर्स हैं और कितने लोग उनको इस्तेमाल करते हैं, उनमें से मोस्ट फेमस क्या हैं, और वो किस तरह के फीचर्स लोगों तक प्रोवाइड करते हैं। फिर हमने देखा द कंपैरिजन बिटवीन ओल्ड एरा एंड द न्यू एरा। इन द ओल्ड एरा द इंफॉर्मेशन वॉज वेरी हार्ड टू गेट, एंड इट वॉज वेरी हार्ड फॉर यू टू ब्रांड योर सेल्फ और टू सेंड योर मैसेज अक्रॉस द ग्लोब। सो लेकिन आजकल न्यू टेक्नोलॉजी की वजह से और सोशल मीडिया वेबसाइट की वजह से इट हैज़ बिकम अ लॉट ईजियर टू हैव अ नेटवर्क, टू स्ट्रेंथन योर नेटवर्क, टू मेक न्यू कनेक्शन एंड टू टॉक टू अदर पीपल, एंड टू हैव योर ग्लोबल सर्कल ऑफ द सेम इंटरेस्ट पीपल। तो इस तरह आपका मैंने सोशल मीडिया का मुतालिक बताया। फिर हमने सोशल मीडिया की कुछ वेबसाइट के ऊपर बात करनी शुरू की, उनका सोशल इम्पैक्ट क्या होता है हमारी डे टू डे लाइफ पर। और उसके बाद हम लिंक्डइन के ऊपर आए, लिंक्डइन को हमने डिस्कस किया जो कि एक सोशल वेबसाइट है। फिर हम इसके बाद कुछ और रिनाउंड किस्म की जो सोशल मीडिया वेबसाइट्स हैं उन पर नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं।